भाई कल हम लोग अपना गेमिंग पीसी असेंबल करके ले आए थे। फिर वहाँ से शाम को घर पे आए तो घर पे आके भाई हमने करी अनबॉक्सिंग पीसी की। बढ़िया आराम आराम से उसको काटा वाटा, आराम से भाई बिल्कुल प्यार से निकाला उसको, ताकि भाई अपना जो कांच वाला कैबिनेट है उसको कुछ हो ना जाए। भाई बिल्कुल आराम से निकाला। निकालने के बाद भाई उसकी अनबॉक्सिंग करी, घर वालों को दिखाया। उसके बाद भाई उसको मंदिर में रखा। फिर हमने मंदिर में रखने के बाद दीदी ने पूजा वूजा करी, उसको अपना स्वस्तिक बनाया उसके ऊपर। इसका फाइनल लुक और सेटअप कैसा रहेगा भाई वो दिखाते हैं आगे वीडियो में। एक नंबर लगा।